दोस्तों सामने जो मॉड्यूल देख रहे हैं वो एक ई रिक्शा का मोटर कंट्रोलर है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ई रिक्शा के मोटर को कंट्रोल करने के लिए इतना कॉम्प्लिकेटेड सर्किट क्यों है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ई रिक्शा में जो मोटर का यूज़ किया जाता है वो एक नॉर्मल मोटर नहीं होता है, उसको हम लोग BLDC मोटर कहते हैं, यानी कि ब्रशलेस डायरेक्ट करंट मोटर। उसमें कोई ब्रश का यूज़ नहीं किया जाता है। तो मैं इसके पहले कनेक्शंस के बारे में आपको बता दूंगा, उसके बाद में इसके कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा कि अगर कोई भी कंपोनेंट ख़राब हो जाए तो ये कैसे इसको ठीक करना है। तो सबसे पहले मैं ये जो थिक वायर्स हैं उनके बारे में बता देता हूँ। ये जो रेड वाला जो वायर देख रहे हैं ये बैटरी के प्लस में जाएगा, और ये जो ब्लैक वाला वायर है वो बैटरी के माइनस में जाएगा। और ये 3 वायर देख सकते हैं, ग्रीन, येलो और ब्लू, ये जो होते हैं ये मोटर में जाते हैं, यानी कि यहीं से जो मोटर होता है वो ड्राइव होता है। दोस्तों ये आप कुछ पतले वायर्स देख सकते हैं, तो आप सोच रहे होंगे कि इनका यूज़ क्यों किया जाता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप देख लीजिए कि एक थिक रेड वायर है जो कि हमारे पॉजिटिव से कनेक्ट हो जाता है, जो बैटरी के पॉजिटिव में है। तो ये परमानेंटली कनेक्ट नहीं रहता है, यानी कि ई रिक्शा का जो की होता है वो की से कनेक्ट होता है। जैसे ही हम लोग की को ऑन करेंगे यहाँ से सप्लाई आना स्टार्ट हो जाएगा और ये पूरा जो मॉड्यूल है वो ऑन स्टेट में आ जाएगा। फिर उसके बाद में देख लीजिए कि एक कनेक्टर है, तो ये कनेक्टर के ऊपर एक टैग लगा हुआ है। तो आप ये टैग देख लीजिए, ये हॉल सेंसर का है। तो जो हॉल सेंसर होता है वो मोटर के अंदर में लगा रहता है। तो जैसे ही मोटर का जो आर्मेचर है वो रोटेट होना स्टार्ट होगा, तो माइक्रो कंट्रोलर को ये पता होना चाहिए कि रोटेटिंग डायरेक्शन जो है वो किस डायरेक्शन में है, और उसके बाद में जो मोटर का आर्मेचर है वो किस पोजीशन पे है। तो ये हमें इस सेंसर से पता चलता है। तो ये कनेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। अगला आप लोग देख सकते हैं कि ये एक्सेलरेटर है, यानी कि जब हम इसको एक्सेलरेट करेंगे तो मोटर और स्पीड में टर्न होना स्टार्ट हो जाएगा, या थोड़ा सा एक्सेलरेट करेंगे तो मोटर जो है रोटेट करना स्टार्ट होगा। तो ये कैसे वर्क करता है, तो आप देख लीजिए कि इसमें ये जो 2 येलो वायर है उसको छोड़ दीजिए। पहले हम लोग 3 वायर के बारे में बात करेंगे। एक है पॉजिटिव जो देख सकते हैं रेड है, दूसरा है नेगेटिव ये ब्लैक है, और ये तीसरा वाला जो है वो सिग्नल वायर है। तो इसे कैसे टेस्ट करना है कि हमारा जो एक्सेलरेटर है वो ठीक है या नहीं। तो इस एक्सेलरेटर का जो टेस्टिंग है उसको करने से पहले सबसे पहले हम लोग इसको पावर सप्लाई में कनेक्ट करेंगे, यानी कि ग्राउंड को नेगेटिव में और प्लस को पॉजिटिव में। और उसके बाद में ये जो की वाला जो हमारा वायर है उसको हम लोग कनेक्ट कर लेंगे पॉजिटिव में। तो ये हमारा जो इतना भी मॉड्यूल है वो वर्किंग ऑर्डर में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग मल्टीमीटर को वोल्टेज रेंज में एडजस्ट करेंगे और मल्टीमीटर को ऑन कर लेंगे। फिर उसके बाद देखिए जो हमारा नेगेटिव है उसको नेगेटिव प्रोब में, और जो ये ग्रीन वाला वायर है उसको हम लोग पॉजिटिव प्रोब में कनेक्ट करेंगे, और धीरे धीरे हम लोग जो एक्सेलरेटर होगा उसको टर्न करना शुरू कर देंगे। तो आप ये देखिए कि जो धीरे धीरे जो वोल्टेज है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हमारा जो एक्सेलरेटर है वो एकदम सही है। तो उसके बाद हमारा टेस्टिंग का टाइम आता है इस बटन का। तो इस बटन को कैसे टेस्ट करना है, सबसे पहले हम लोग मल्टीमीटर को कॉन्टिन्यूटी रेंज पे ले जाएंगे जा कर के, और फिर उसके बाद में कनेक्ट करेंगे। अभी देखिए, अभी जब मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे बीप आना चाहिए, लेकिन बीप नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब है कि ये हमारा बटन ख़राब हो चुका है। तो ये जो बटन्स होते हैं वो कहाँ पे कनेक्ट होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। आप ये देख लीजिए, ये जो 2 वायर है यहाँ पे एक मेल कनेक्टर लगा हुआ रहता है या फिर फीमेल कनेक्टर, तो जो कि इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। तो जब जैसे ही ये कनेक्ट हो जाएगा तो आप देखिए कि जैसे ही हम बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा ये वाला जो वायर है वो ग्राउंडेड हो जाएगा, जिसके वजह से जो हमारा कंट्रोलर है वो मोटर को रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट कराना शुरू कर देगा। और ये जो 2 अदर वायर आप लोग देख रहे हैं, ये देख लीजिए कि हाई लेवल ब्रेक्स। तो ये हो सकता है कि जैसे ही हम लोग ब्रेक पैडल को प्रेस करें तो ये मोटर के रोटेटिंग को बंद कर दे, यानी कि कोइल को निगेटिव ऑर्डर में एनर्जाइज कर दे, जिसके वजह से मोटर में ऑटोमेटिकली ब्रेक अप्लाई हो जाएंगे। दोस्तों ये जो सर्किट आप देख रहे हैं ये हमारे ई बाइक का जो या ई रिक्शा का जो मोटर होता है उसको कंट्रोल करता है। बहुत सारे स्टेपर मोटर का जो कंट्रोलर होता है वो आप देखे ही होंगे। तो
तो आप ये समझ सकते हैं कि एक बड़ा सा स्टेपर मोटर है, उसी को ये कंट्रोल कर रहा है। इसमें आप देख लीजिए कि कुछ बेसिक कंपोनेंट्स है, जैसे ये मॉसफेट हो गया। तो ये मॉसफेट के पास ये ब्लॉक क्यों है? तो मॉसफेट जब फुल एफिशिएंसी पे वर्क कर रहा होगा, फुल पावर पे जब वर्क कर रहा होगा, तो ये बहुत ही ज़्यादा हीट होता है। तो इसके हीट को डिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए हम लोग इस एल्यूमिनियम ब्लॉक का यूज़ करते हैं। तो ये कुछ कैपेसिटर्स आप लोग देख रहे हैं। ये जो कैपेसिटर्स हैं आप लोग देख लीजिए कि ये हमारा इनपुट ग्राउंड वायर है और ये पॉजिटिव वायर है। तो ये कैपेसिटर्स जो होता है वो इनपुट पावर को फिल्टर करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो अगर ये जब भी आप लोग जो रॉन्ग पोलैरिटी में बैटरी को कनेक्ट कर देंगे, तो सबसे पहले हमारा ये वाला जो कैपेसिटर है वो ब्लास्ट करेगा। उसके बाद ही अदर कंपोनेंट्स जो हैं वो ख़राब होंगे। तो आप लोग देख लीजिए कि यहाँ पे बहुत सारे मॉसफेट्स हैं, कुछ कैपेसिटर्स हैं और भी बहुत सारे एक्टिव और पैसिव कंपोनेंट्स हैं। तो सबसे पहले तो अगर ये डैमेज हो चुका है या डेड हो चुका है, तो सबसे पहले इसको विजुअली इंस्पेक्ट कीजिए कि इसमें कोई प्रॉब्लम है या नहीं। तो सबसे पहले जितने भी मॉसफेट्स लगे हुए हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से आप देख लीजिए कि कहीं भी कोई जले हुए या फिर क्रैक का ऐसा कोई मार्क अगर है या नहीं। फिर उसके बाद में अगर जो ये सभी मॉसफेट अगर सही आपको दिख रहे हैं, तो पीछे में भी बहुत सारे मॉसफेट्स लगे हुए हैं, इनको भी आप लोग विजुअली चेक कर सकते हैं। तो इनको भी चेक कर लीजिए कि ऐसा कोई मार्क है या नहीं। फिर उसके बाद में ये जो कैपेसिटर्स हैं उनको आप देख लीजिए कि ये लीक हो रहे हैं या नहीं। तो ऐसे बहुत सारे कैपेसिटर्स इसमें लगे हुए हैं, तो इनको आप लोग प्रॉपर्ली चेक कर लीजिए। कोई भी अगर आपको लीकेज दिख रहा हो, लीकेज भी आपको बहुत तरह का होता है। जैसे ये सामने से मार्किंग देख रहे हैं ना, ये सबसे इसका वीक पॉइंट होता है, यानी कि यहीं से ये लीक करेगा। या फिर जहाँ से आप ये देख लीजिए कि ये हमारा जो इलेक्ट्रोड इसके कैपेसिटर को रन कराने के लिए लगा हुआ है, ये यहाँ से भी लीक होता है। तो आप ये चीज़ अच्छे तरीके से चेक कर लीजिए। जो सेकेंड रूल होता है, आप लोग देख लीजिए कि एक पेयर में 4-4 मॉसफेट्स का यूज़ किया गया है और ऐसे ऐसे टोटल 6 पेयर हैं। यानी कि देख लीजिए ये एक पेयर हो गया, ये 2 और ये 3। फिर उसके बाद में ये पीछे में भी आप देख लीजिए ये 4-4 मॉसफेट का पेयर लगा हुआ है। तो ज़्यादातर चांसेस ये होगा कि अगर एक पेयर वाला मॉसफेट में कोई एक मॉसफेट अगर ब्लास्ट हो गया हो, तो ज़्यादातर चांसेस है कि ये बाकी जो मॉसफेट्स होंगे वो भी जल गए होंगे। तो उनको भी अच्छे तरीके से आप चेक कर लीजिए। फिर आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ जंपर वायर का यूज़ किया गया है। एक्चुअली में ये एक शंट रेसिस्टर है। जब भी हम लोग जो हमारा जो ई बाइक है वो रन कर रहा होगा फुल लोड पे, तो करंट कंजप्शन कितना है, यानी बैटरी से हमारा जो करंट है वो कितना कंज्यूम हो रहा है, वो इस शंट रेसिस्टर से ही ये माइक्रो कंट्रोलर जो है वो रीड करता है। यानी वोल्टेज ड्रॉप को रीड करके ये करंट कंजप्शन को रीड करेगा। तो यहाँ भी ड्राई जॉइंट्स अगर हो जाते हैं तो उस केस में भी हमारा जो कंट्रोलर है वो वर्क नहीं करेगा। तो इसको भी आप लोग एक बार चेक कर लीजिए। फिर उसके बाद हम लोग इसके बैक में आ जाते हैं। तो बैक में देख लीजिए कि काफ़ी थिक जो प्रिंट्स है उनका यूज़ किया गया है। तो ये जो जितने भी प्रिंट्स होते हैं वो बहुत ही हाई एम्पेयर का जो करंट है वो कैरी करता है। तो हो सकता है ये प्रिंट जो है वो ड्राई सोल्डर हो जाए या फिर जल जाए, जिसकी वजह से ये कंट्रोलर वर्क नहीं करेगा। अगला जो हमारा कंपोनेंट आता है ये कैपेसिटर। अगर कैपेसिटर में कोई लीकेज नहीं है फिर भी ये कैपेसिटर्स जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो इनको प्रॉपर्ली कैसे चेक करना है, तो सबसे पहले आप एक बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है उसका यूज़ कर लीजिए। जो आपका मल्टीमीटर है उसको कंटिन्यूटी रेंज पे लेके चले जाइए और उसके बाद में आप इसको टेस्ट कर लीजिए। तो ये शॉर्ट सर्किट वाला जो बीप है वो नहीं आना चाहिए। अगर ये इस तरह का बीप आता है तो इसका मतलब है कि आपका जो कैपेसिटर है वो शॉर्ट हो चुका है। तो और ये कुछ सेकंड के लिए अगर बीप आता है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कैपेसिटर में भी कुछ चार्ज जो होते हैं वो रह जाते हैं। अगर आप लोग कैपेसिटर के परफॉर्मेंस को टेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए एक कंपोनेंट टेस्टर आता है। तो ये कंपोनेंट टेस्टर कुछ इस तरह का दिखता है। तो आप लोग उससे भी इसके कैपेसिटर को रिमूव करके और टेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों इसी प्रोसेस से जितने भी कैपेसिटर्स हैं उन सभी को हम लोग टेस्ट कर लेंगे।
दोस्तों मोसफेट को विजुअली इंस्पेक्ट करने के बाद भी ये नहीं कहा जा सकता है कि वो सही होगा, तो आपको मल्टीमीटर से उसका टेस्ट करना होगा। तो ये कैसे इसको टेस्ट करेंगे? तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि जो पहला पॉइंट होता है वो गेट होता है, दूसरा ड्रेन, तीसरा सोर्स। तो सोर्स वाला जो पॉइंट है वो हमेशा सप्लाई से कनेक्ट होगा, लेकिन बहुत ऐसे केस में ड्रेन भी सप्लाई से कनेक्ट होता है। अगर आप लोग मॉसफेट के बारे में बहुत डीप में जानना चाहते हैं तो मेरे मॉसफेट वाला वीडियो आप लोग देख सकते हैं। उसी तरह से जो मॉसफेट होता है वो एक इलेक्ट्रॉनिक स्विच है, तो इसको स्विच ऑन ऑफ करने के लिए हमें गेट का ज़रूरत पड़ता है। गेट पे हम लोग एक सप्लाई देते हैं जिससे हमारा जो मॉसफेट है वो ऑन ऑफ होता है। तो गेट का जो सप्लाई है वो एकदम सही होना चाहिए, अगर गलत होगा तो मॉसफेट जो है वो ख़राब हो जाएगा। मॉसफेट को अगर डायरेक्ट हम लोग इस माइक्रो कंट्रोलर से ऑन ऑफ करें तो हो सकता है ये माइक्रो कंट्रोलर डैमेज हो जाए। तो उसके लिए छोटे छोटे ट्रांजिस्टर आप लोग देख सकते हैं, इन ट्रांजिस्टर्स का यूज़ किया गया है, जो कि जिसका एक पॉइंट आप देखिएगा कि गेट में कनेक्ट होगा। तो इन ट्रांजिस्टर्स को भी आप लोग चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग मॉसफेट को चेक करेंगे। मॉसफेट को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को कॉन्टिन्यूटी रेंज पे ले जाइए और इसका जो ड्रेन और सोर्स वाला टर्मिनल है उसको टेस्ट कीजिए। तो हमें जो प्रोब है वो दोनों तरफ से चेक करना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ इसको ओपन होना चाहिए था, लेकिन ये क्लोज इसलिए हो रहा है क्योंकि एक कैपेसिटर जो होता है वो लगा हुआ है, जिसके वजह से ये कुछ चार्ज को इंडिकेट कर रहा है। और धीरे धीरे डिस्चार्ज होता हुआ कैपेसिटर जो है वो धीरे धीरे डिस्चार्ज होता हुआ हमें दिख रहा है। तो आप लोग इसके पोलैरिटी को चेंज कर लीजिए और देखिए यहाँ पे एक स्टेबल रीडिंग आएगा जो हमारा मॉसफेट का वैल्यू है। तो आप लोग ऐसे ही करके सारे जो मॉसफेट्स हैं उनको चेक कर लेना है। दोस्तों अगर मॉसफेट्स में भी कोई फॉल्ट नहीं है तो अब बारी आता है इस माइक्रो कंट्रोलर का। तो माइक्रो कंट्रोलर को कैसे प्रॉपर्ली टेस्ट किया जाता है मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग इसका वायरिंग करेंगे। तो आप लोग देख लीजिए पावर सप्लाई के ये प्लस में कनेक्ट है, उसी तरह से हमें पावर सप्लाई के माइनस में भी इसको कनेक्ट कर देना है। दोस्तों ये जो नेगेटिव प्रोब है उसको हम लोग सप्लाई के नेगेटिव में कनेक्ट कर लेंगे। तो ये जो पॉजिटिव प्रोब है उससे हम ये जो माइक्रो कंट्रोलर है उसके हर एक पॉइंट को टेस्ट करेंगे। तो आप देखिए ये जो सेकंड पॉइंट है वहाँ पे हमें 5.0 वोल्ट मिल रहा है। उसी तरह से हम जितने भी पॉइंट्स हैं उनको टेस्ट कर लेंगे। तो कोई भी ऐसा पॉइंट है अगर वहाँ पे हमें मान लीजिए कि 5.5 वोल्ट है, उससे अगर ज़्यादा मिल रहा होगा तो आप समझ जाइए कि ये जो माइक्रो कंट्रोलर है वो डैमेज हो चुका है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि माइक्रो कंट्रोलर को ऑपरेट कराने के लिए 5.0 वोल्ट या 3.3 वोल्ट का सप्लाई वोल्टेज मिलना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा मिलता है तो ये डैमेज हो सकता है। सेकेंड तरीका होता है इस माइक्रो कंट्रोलर को टेस्ट करने का कि जैसे ही हम लोग सप्लाई से इसको कनेक्ट करेंगे और इसको टच करके देखेंगे, ये ज़्यादा हीट नहीं होना चाहिए, एकदम नॉर्मल वार्म होना चाहिए या बिल्कुल भी हीट नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो इसका मतलब हमारा ये माइक्रो कंट्रोलर ख़राब है। तो ये इसको हम लोग रिप्लेस तो नहीं कर सकते हैं, तो ये सारा जो मॉड्यूल है उसको फेंकना पड़ जाएगा। और इसको रिप्लेस हम लोग इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि देखिए मार्केट में तो ये मॉड्यूल आपको मिल जाएगा, ये माइक्रो कंट्रोलर जो है वो आपको मिल जाएगा, लेकिन इसके अंदर एक प्रोग्राम होता है जिसको आप लोग नहीं कर सकते हैं। वो प्रोग्राम आपको पता नहीं है तो नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग एक आईसी देख रहे हैं छोटा सा जो 8 पिन का है, ये एक ओप एम्प है। तो ओप एम्प का जो 4th पॉइंट होता है वो ग्राउंड होता है और जो 8 पॉइंट होता है वो VCC होता है, यानी कि सप्लाई पॉजिटिव से कनेक्ट होगा। तो इसके बीच भी हम लोग इसके वोल्टेज को मेजर करेंगे और ये भी 5 वोल्ट के ही आसपास होना चाहिए, जो कि हमारा माइक्रो कंट्रोलर के साथ में कंबाइंड चलता है। तो दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पे 5.0 वोल्ट का वोल्टेज आ रहा है। तो इसका मतलब है कि हमारा जो माइक्रो कंट्रोलर या फिर ओप एम्प ऐसे बहुत सारे सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जो सप्लाई वोल्टेज है वो सही है। दोस्तों इस मॉड्यूल के रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।